फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। तो आपके स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा, छोटा-सा ये वाला। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, अपने फ़ोन का ये स्टेटस बार ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे अगर एक्टिवेट है पहले से, तो इसे साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो ब्लूटूथ को बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड चालू है, तो एयरप्लेन मोड को भी बंद रखना है। और अगर ये भी चेक कर लीजिए, आपके फ़ोन में जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है, ये भी अगर चालू है, तो इसे भी बंद रखना है। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार की 4 सेटिंग बताई ना, इन चारों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन चारों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन इन सेटिंग्स को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है अपडेट है या नहीं है। पहले तो आप मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को है ना साफ़ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में ना थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ़ करना है स्पीकर को, ठीक है। अब देखिए, अगला काम करना है क्या है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है। अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लाएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना इस वीडियो में, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है?